Hello viewers, assalamu alaikum. Welcome to a very special episode of Urdu Radio Deutschland. Urdu Radio Deutschland, हम आपके लिए special programs उर्दू language में लाते हैं, लेकिन आज बहुत सारे fans की request पे हम show का पहला part English में करेंगे और second part उर्दू में करेंगे. आज हमारे साथ मौजूद हैं मरीना इकबाल, जो कि पाकिस्तान की पहली फीमेल कमेंटेटर हैं. इसके अलावा मरीना इकबाल जो हैं पाकिस्तान नेशनल टीम की वाइस कैप्टन रह चुकी हैं और इंटर ए टीम की कैप्टन रह चुकी हैं, और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें इनसे जानेंगे. अस्सलाम वालेकुम मरीना, वेलकम टू द शो. वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक. और व्यूअर्स, जिस तरह मैंने कहा कि हमारी बहुत सारी ऑडियंस इंग्लिश भी सुनना चाहेगी, मरीना के फैंस हैं हमारे, जर्मन क्रिकेट बोर्ड में भी दिखना चाह रहे हैं लोग, तो हम अब इंग्लिश में थोड़ा सा पार्ट करेंगे. तो डियर व्यूअर्स, वेलकम. We would like to welcome Mareena Khan, Mareena Iqbal, to our show. She has played for Pakistan national team for 36 ODI matches and 42 T20 internationals. She has played 4 T20 World Cups, and she is now doing the commentary for the national team. Welcome Mareena to the show. Thank you so much. How are you? Yes, we are fine, and many people are excited, especially the ladies here in Germany, to hear about you. Women cricket is relatively new and developing here, so we want to know about your experiences, because when you joined women cricket in Pakistan, it was also developing. It's still developing, we would say. So tell us about your experience to our audience. Well, by the time I started, there was apparently no women's team in Pakistan, but I belong to an army family, and outdoor activities and sports are already a very important part in our brought up. So my father actually was in army, and he was a champion of tennis of his unit. So we had a little lobby where all his trophies and medals were displayed. So that mm-hmm. really attracted me and motivated me. And I used to think that one day I'll have my own room with trophies and medals. So I was the youngest one in the house, and I was close to my brother. That's where I started developing love for cricket. And then eventually the 92 World Cup, I think that was the push button for me. And after that, I can't think any single day I did not wanted to play cricket. Okay, that's really interesting. So there was a push from the family also. So how did your journey started towards the national team? So how did you came to the national team? Well, it's quite a bit funny thing, because I actually loved playing cricket. I was in school. I was the only single girl who played cricket in my school among boys. And everyone used to look at me with a very judgmental stare that why she's playing cricket. But mm-hmm. By the time I went to college, there were a couple of girls who were interested. I started playing cricket there. But I remember I was going through a newspaper, and I heard that Kiran Baloch scored 200 against West Indies. That was actually not the official Pakistan team. It was before the PCB took over women cricket. So I was really excited to know that women team existed. So I took that newspaper, and my mother was reading beside me. And I just shifted that newspaper towards her. And I said, look, they have a women's cricket team in Pakistan. She picked up the newspaper, she looked at it, and her reaction was, and she just put that back. So I knew from that moment that my cricket was going nowhere. Nonetheless, mm-hmm. I kept on playing in the college. And one day my sports teacher came to me, and she said that PCB has taken over women cricket, and they have arranged trials for women. So okay. She said that, I know you play, you're good at cricket, so you should go and give the trials. And I said... At that time, you were in which class, actually? I was in first year. Okay. Mm-hmm. Yeah, so I told my teacher that my mother would never allow, because she was really strict towards studies. And I used to play, I used to hide that I used to play cricket. So I told my teacher that my mother is really strict, and she wouldn't allow me to play cricket. So she said, okay, just think for a moment, because this is a big thing. They are organizing trials, and then just let me know whatever you decide. So I mm-hmm. stood there, and I thought that I have this passion for cricket. I want to play, and whenever I get time, I just pick up the ball and bat and I play. And now I have an opportunity in front of me to represent Pakistan. So mm-hmm. I just stood there, and I knew that my mother would be angry, but I knew that that was the moment where you can say that was the leap of faith moment. So I had to go. And I decided that I cannot leave this opportunity, because I'll regret
later on that I had an opportunity to represent Pakistan, I just declined it. So I went for the trials without telling my parents. And I came back in the evening and my teacher just told my mother, she was waiting outside the college, and she said that your daughter got selected. So that's how my journey started. So there was a little stare from my mother as well. But eventually she did realize that I have the talent and she started supporting me. So that's really interesting. And we will also switch slightly towards Urdu also for our viewers, because not everybody is so familiar with English, but we will come back in English also, because we have many viewers, international viewers also watching from German Cricket Board and German Cricket. So basically, हम अभी ये बात कर रहे थे कि आपका सफर उर्दू सॉरी पाकिस्तान क्रिकेट में किस तरह हुआ, क्योंकि बहुत बड़ी बात है, क्योंकि पाकिस्तान में ख्वातीन क्रिकेट खेलना कॉमन नहीं था, और आपने बताया कि आप आर्मी फैमिली से, वहां से थोड़ा सा आपको हेल्प मिली, तो जो आप ट्रायल्स पे गई, तो ये कौन सा शहर में थी आप, किस शहर की बात? मैं लाहौर बेस्ड हूँ, तो लाहौर में ही ट्रायल्स हुए थे। 2005 में पीसीबी ने ऑफिशियली वुमेन क्रिकेट को अपने अंडर लिया था, और उस टाइम पे ट्रायल्स रखे थे कि वुमेन मतलब रीजन्स की टीम बननी थी, तो मैं लाहौर के लिए ट्रायल्स देने गई थी, और वो उन्होंने ऑब्वियसली स्कूल्स एंड कॉलेजेस में इनविटेशन भेजे थे कि आप अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको लेके आए ताकि वो क्रिकेट की तरफ आए, तो उसी की बदौलत मैं गई थी, ट्रायल्स दी, और आई एम लकी कि मेरी गेम अच्छी थी, मैं सिलेक्ट हो गई पहले ही दिन, तो वहां से बस मेरा सफर स्टार्ट हुआ। जबरदस्त जबरदस्त, तो फिर रिएक्शन कैसा था अम्मी का, आप उनको तो बता के नहीं गई थी? अम्मी एक्चुअली कॉलेज के बाहर वेट कर रही थी, मुझे पिक करने आई थी, तो हम तकरीबन घंटा लेट हो गए थे, तो मेरी जो टीचर थी साथ, उनको पता था कि मेरी मदर थोड़ी स्ट्रिक्ट है, तो उन्होंने उतरते साथ ही वो आगे गई और उन्होंने कहा कि आपकी बेटी सिलेक्ट हो गई है, तो उनका रिएक्शन, उन्होंने टीचर को देखा, मुझे देखा, उन्होंने कहा अच्छा। फिर हम घर आए, गाड़ी में अम्मी ने कोई बात नहीं की, और मुझे वाकई बहुत डर लग रहा था कि पता नहीं क्या होना है जाके। फिर उन्होंने जाके फादर को बताया, उसके बाद अगले दिन मेरे साथ प्रैक्टिस पे आई, उन्होंने मुझे देखा खेलते हुए, मेरे कोचेस ने तारीफ की, तो उन्हें आइडिया हुआ कि ये पढ़ाई से नहीं भाग रही, ये वाकई इसमें टैलेंट है, तो उसके बाद से फिर उन्होंने मुझे सपोर्ट करना शुरू किया और वापसी पे मुझे जॉगर्स लेके दिए। ओह वेरी गुड, सही, मुझे बताएं कि ये जो आप सिलेक्ट हुई, ये लाहौर रीजनल टीम के लिए सिलेक्ट हुई थी पहले या? यस, तो हाँ, लाहौर के लिए सिलेक्ट हुए थे, फिर उसके बाद चैंपियनशिप होनी थी, हर रीजन की टीम बनी थी, और उसके बाद फिर जैसे एक नॉर्मल पाथवे होता है कि वहां से कैंप के लिए प्लेयर सेलेक्ट होते हैं, फिर आगे पाकिस्तान टीम के लिए, तो वो स्टार्टिंग पॉइंट था लाहौर के। बिल्कुल सही, तो उस टाइम जो आपके कोचेस होंगे वो भी सारे मेल होंगे, क्योंकि फीमेल्स तो थी नहीं क्रिकेट में। हाँ जी, तब पूरा स्ट्रक्चर मोस्टली मेल का था, सिर्फ जो हमारी चेयरपर्सन थी, वुमेन हेड थी, वो शमसा हाशमी थी, वो वुमेन थी, लेकिन उस टाइम पे ऑब्वियसली क्रिकेट किसी ने इतनी खेली नहीं थी कि कोचिंग के साइड पे कोई आता, तो मेल ट्रेनर्स और कोचेस ही थे। सही, सो हम इनकी जर्नी जो है, वी विल कंटिन्यू विद हर जर्नी, वी हैव सम गेस्ट विद अस आल्सो, सो वी हैव विद अस फर्स्ट अनु विल जॉइन अस, अनुराधा इज द कैप्टन ऑफ जर्मन नेशनल टीम, एंड देन अख्तर विल आल्सो जॉइन अस, सो फर्स्ट लेट्स वेलकम अनुराधा टू द शो, सो अनु वेलकम टू द शो, हाउ आर यू? Hi Sharik, thanks, I'm well, how are you? Yeah, I'm fine, I'm excited because Anuradha is the captain of the German national team. She is originally from India, she's a biologist and she also playing cricket. As I told that cricket is a volunteer sport here. So we have with us Marina, she was the vice captain of Pakistan national team and currently a commentator. So you can directly say hello to each other. Hi Marina, nice to meet you here. Hi Anuradha, how are you? I'm well, thank you. And you? I'm good, all good. Perfect. Good. So we also have Akhtar Khan with us. Akhtar Khan is the finance secretary of Bavarian Cricket Board, and she is also manager of Munich Lions Cricket Club. Hi. Hi, how are you? Hi, assalamu alaikum. Assalam. I hope the background music is not disturbing. Unfortunately, I'm outside because Saturday is the only day where you get to shop everything. You know, not at all. It's okay. Yes. So Anuradha, do you want to say something about women cricket? Because Anu was also, when she joined cricket, so she was also one of the first women who were joining cricket in Germany. So cricket in Germany was very new. It's still new, but now she has seen seen it grow, and actually it was the same for you also, Marina, because when you joined cricket was very new. Maybe you can relate to us. And
say something about motivating other women. Maybe first Anu can say that what are the problems we are facing in women cricket here and how something about. Well, let's start with the positives. I think everybody can pinpoint problems. We'll talk about what's actually going well. So actually, as Shariq said, I think women's cricket in Germany has been around for, I think, 12, 13 years now. So there are different pockets in the country where a lot of clubs are trying to do some development work and build teams. I only moved to Germany in 2011. So prior to that, I actually had no idea that there's cricket in Germany. Forget women's cricket, just cricket in itself. Because I grew up in India and you know, played sort of county level, state level sports. So coming from that and a little bit of a stint in England, coming to Germany, I was quite pleasantly surprised that there is some form of women's cricket. And I think in the last 7-8 years, having been involved in the national team, it's also nice to see that the performance level or the performance side of cricket has also improved. And yeah, I mean, there are multiple clubs across the country who are doing fantastic work. Everybody's trying to build more and more women's teams who can play in the league. I'm actually based in Frankfurt, which is in the western part of Germany. So when I started playing, we actually didn't have a women's team. So I played in the men's league for a couple of years and then started a women's team. So I guess we've all had our journeys and it's quite exciting thinking back now. I'm just happy to be playing a decent level of cricket now. Yeah. Well, I can relate a lot to your journey as well because I've seen some videos. Usman did send me some videos and I've seen some serious potential in girls. And I was really happy to see the way you guys are progressing. And I think that the basics are quite right. You just need to be passionate and work and develop with time. And talking about playing with men, when I started cricket, there was no clubs for women as well here in Pakistan. So I did practice with boys. And I remember my first day when I went to bat because I was an opener. I was padding up and a few guys just went past by me and they said, will you be able to play our pace or should we ball you in or something like that? And I said to them, you just bowl how much pace you want to bowl. I don't have any problem. So yeah, I can relate that. But I think that it did help me a lot in developing my game by playing with boys because their skill level, their pace, their mental strength is obviously better than us. And it obviously helped me later in the international level. So I think that it's a good thing that you should keep on practicing with boys as well. And again, I think hats off to you guys, the way you are progressing. And I loved watching you guys. I love the videos I've seen. Thank you. I do have a question in this regard, because I'm just curious to know, during your playing days for Pakistan, how many games did you guys play in a year? Whether it was T20s or ODIs? Like, I'm just wondering how much could you squeeze into your schedule or how popular it was to have more and more international games? Initially, for I think 3 or 4 years, we were able to play around 2 or 3 international games per year. Okay. That was it. Because there was no championship. Right now, ICC has introduced the championship where every team has to play with each other. But back then, there was just the main tournaments and there was really little cricket, you can say, as bilateral series. And we were developing, so not many cricketing nations were interested in playing with us. So it was only the main tournaments where we were allowed to participate. So around 2-3 international games, that's it. So over the year, we had to work hard on ourselves individually and as teams by doing camps like for 2 months regular with playing with boys. And these were the things we used to do just to develop our game because we didn't have any international cricket. Okay. So Akhtar, do you want to say something also? Maybe you can also say something in Urdu because some of the viewers are waiting to hear Urdu language also. Sure. I would really agree what Anu was mentioning right now with regards to women cricket in Germany. And I think so. It's the same. Most of the countries is the same. But I would like to ask you, like, what were the like challenges which you faced and how did you overcome them? Well, I've been really lucky to have support of my family. That's really important because I didn't have to come back and fight for my passion. But overall, being in a society where women are, especially in sports, is difficult to develop as a profession. It was really hard.
there were minimum facilities for cricket or any other game. Even till now, we are struggling to have our own grounds, even though Pakistan women cricket is now developed a lot. But still, we struggle at some ends. But back then, it was really hard to practice, to find a safe environment to practice and to develop our games. We had to practice with boys. We had to practice in open areas where all of the men would gather around and just comment. And we had to invest on our own equipment. We had to buy our own bats, leg guards, and all that stuff. But I think when I look back, I knew that only one thing that drived us was the passion for the cricket. We never thought we had to, even as a Pakistan team, I'm talking about 2007-2008, we were having a Pakistan camp that, and we used to do our own laundry. We used to wash our clothes every other day. And that was the thing. We were not living in any hotels or anything. We were used to live in dressing rooms. That was the actual picture, if I tell you about 2007-2008. That is the Pakistani team, not the regional team. So we used to live in dressing rooms. We would share like 14 girls in one dressing room, 14 in another. We used to wash our laundries, eat whatever food we can get. But the only thing that really kept us going was the passion. So everything now, I think, was worth it, because I think the passion for cricket and the love for your country is the main thing that drives you always. जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा आपने. तो जो है अच्छा अगर थोड़ा सा और आप कुछ सवाल उर्दू में भी अगर पूछना चाहें तुम्हारे उर्दू ऑडियंस के लिए. जी जरूर. कुछ ऐसी लाइक इवेंट हुआ या फिर कोई ऐसी यादगार चीज आपको यानी आपका एक्सपीरियंस हो या फिर कोई और चीज जो आप शेयर करना चाहेंगी विच जो चीज शायद मोटिवेट करे दूसरी लड़कियों को भी. देखिए पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हुए तो जो मुझे अभी तक एक चीज जो आज भी मेरे कहलेंगे गूज़बम्स देती है, रोंगटे खड़े कर देती है, वो 2010 में जब हम लोग पहली दफा गोल्ड मेडल जीते थे. उस टाइम पे गोल्ड मेडल जीतने की खुशी अलग थी, लेकिन वहां पे खड़े होके जब हमारा कौमी तराना बजा था इतने सारे मुल्कों के दरमियान और ऑडियंस सारी थी, और जब हमारा फ्लैग सबसे ऊपर जा रहा था, तो वो फीलिंग कि ये फ्लैग हम लोगों की वजह से ऊपर जा रहा है, वो जो फीलिंग थी ना, वो आप समझ ले कि उसका कोई नेमल बदल नहीं, इट्स देयर इज नो अल्टरनेट टू दैट. मतलब वो फीलिंग आज भी जब मैं सोचती हूँ वो मेरे लिए अभी तक बेस्ट फीलिंग थी कि आपकी वजह से आपके मुल्क का फ्लैग ऊपर जा रहा हो और ये अपॉर्चुनिटी मिलना किसी भी फील्ड में, सिर्फ क्रिकेट की बात नहीं कर रही, अगर आप अपनी कम्युनिटी में, आप अपने स्पोर्ट्स में, अपनी आपकी वजह से कोई चीज रिकग्नाइज हो रही है, तो वो फीलिंग मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट है. और अगर आप में ये टैलेंट है, एबिलिटी है, अल्लाह ताला ने दी है, तो आई थिंक यू शुड गो फॉर इट, क्योंकि वो ही जस्टिफाई करता है आपका टैलेंट कि आप उस चीज को उस हद तक लेके जाओ कि आपको जब रिकग्निशन मिल रही है आप उसमें अपना किरदार जो है वो प्ले कर रहे हो, एंड यू आर बीइंग जस्टिफाइंग योर टैलेंट दैट हैज बीन गिवन बाय यू फ्रॉम अल्लाह. सो आई थिंक वो बेस्ट फीलिंग है अभी तक की. That's great. हमारा तो ये दिल करेगा कि जर्मनी और पाकिस्तान की टीम भी खेले. जर्मन वुमेन क्रिकेट टीम इज आल्सो प्रोग्रेसिंग रियली वेल लास्ट 2-3 इयर्स. इट हैज बीन डूइंग रियली रियली ग्रेट. सो मे बी इट्स नॉट फार दैट एट लीस्ट वी कैन हैव अ फ्रेंडली टूर्नामेंट और समथिंग लाइक दिस. बिल्कुल नो डाउट, प्ले अ फुल ब्लोन T20, आई नॉट अ फ्रेंडली. या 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 ऑफ कोर्स नो बायलैटरल सीरीज. आई मेंट आई सेड इट बाय मिस्टेक. बायलैटरल सीरीज, बायलैटरल T20 इंटरनेशनल सीरीज ऑफ कोर्स. एंड आल्सो यू आर वेलकम टू जॉइन अस टू कम टू आवर विजिट जर्मन नेशनल टीम प्लेइंग सम सीरीज इन यूरोप. I would love to. Whenever I'm around Germany, I would probably plan and come and visit you guys. That'd be great. I do have another question for you. Not from a cricket perspective, but how is it that you chose to move to commentary after your playing career instead of, let's say, a coaching role or administrator role? Or did you also do that and then venture into commentary? Well, I always had that thing for commentary because after 92 World Cup, I was really driven into cricket, that I used to imitate Pakistani bowlers like Shiklan Mushtaq, Waqar Yunus, Wasim Akram. And while doing that, I would just go through a commentary session in my mind that like the ball is running in, the bat is facing like that, he played that short. So I always had that thing. But again, in 2017, while I was playing World Cup in England, I was giving an interview to Melanie Jones.
who is one of the best female commentators. Yeah. And I really adored her already. So while giving the interview, I realized that there are female commentators from England, Australia, even India, but no one from Pakistan. So I, at that moment, I decided that whenever I get retired, I will pursue this field. So I've been lucky that I again got the chance to fulfill another dream. And I'm really grateful for Allah, to Allah for that. Okay, so you are talking about your that you are copying some of the great cricketers, but now you are in commentary. So tell us about some of your great or favorite commentators, Ramiz Raja, Ravi Shastri. So what are your hot favorites? Well, obviously, Sir Ramiz Raja is always on the top. He has been inspiration for many commentators and we love listening to him. Then I also adore Danny Morrison. The energy he brings to the field, it's totally different. Even the game is dead, but whenever he's commentating, you always want to get involved. And then Mark Nicholson, he's one of the best commentators, Nasir Hussain. And obviously, when I come to the female side, Melanie Jones and Nisa Goha, they are the pioneers of commentary. And I obviously have followed them a lot. And I think Melanie has helped me a lot for pursuing this field. And she has guided me. So she's like a mentor to me. Yes, yes. Thank you very much. I think now we will go towards the last part of the show. My son is on sorts. Thank you Anuradha for joining, and thank you very much Akhtar Khan also for joining. We will now shift for the last part towards Urdu again. Thank you, Anu. So good luck, Marina, and everything you do. Hopefully we'll meet someday. Thank you. Hopefully soon. Thank you, Akhtar. Bahut shukriya. Thanks a lot. Thanks a lot. Busy routine time in your future, inshallah. Bye. Thank you. जी जी हम अब शो के आखिरी हिस्से की तरफ जा रहे हैं. अब हम थोड़ा सा इन दोनों अपने बिजी स्केड्यूल में उन्होंने हमें टाइम दिया क्योंकि वो दोनों बाहर थे, उनका भी शुक्रिया. जो व्यूअर्स हैं वो हमसे नाराज होंगे थोड़ा कि भी आप इंग्लिश में सारा बोल रहे हैं, हमें समझ नहीं आ रहे. हम अपनी एक स्टार क्रिकेटर से बात करना चाहते हैं. तो अभी अभी आजकल बताएं कि आपके रिसेंट कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं आजकल, और अब कोरोना की वजह से रूटीन भी काफी हर्ट हुई होगी वुमेन क्रिकेट की भी. हाँ जी, काफ़ी, क्योंकि हम लोगों ने लास्ट ईयर, जैसे आई एम ऑल्सो द पार्ट ऑफ सिलेक्शन कमेटी, लास्ट अप्रैल में ज्वाइन किया था मैंने, तो हम लोगों ने काफ़ी एक अच्छा डिटेल स्ट्रक्चर बनाया था. और इस साल काफ़ी डोमेस्टिक टूर्नामेंट्स होने थे, अंडर 18 के टूर्नामेंट्स होने थे, तो सारा प्लान था. लेकिन कोरोना की वजह से अनफॉर्चुनेटली वो थोड़ा ऑब्वियसली डिले हो गया. तो आजकल थोड़ा सा री स्ट्रक्चरिंग हो रही है, री स्केड्यूलिंग हो रही है. ICC के भी इवेंट्स आगे पीछे हो गए हैं, तो थोड़ा इन चीज़ों पर. लेकिन फिर भी हम लोग कोशिश करते हैं कि प्लेयर्स के साथ इसी तरह वीडियो कॉन्फ्रेंसेस कर लें, उनको मोटिवेट रखें. फिटनेस पे फिटनेस टेस्टिंग ऑनलाइन हो रही है, फिटनेस के थ्रू जो है वो हम उनको इंगेज रख रहे हैं. फिर हमने जो हमारे ग्रेट्स हैं, सर वसीम अकरम, बाबर आजम, इनके साथ सेशंस भी कराए, तो किसी ना किसी तरह इंगेज रखा हुआ है. बाकी पर्सनली मुझे थोड़ा टाइम मिल गया, काफ़ी चीज़ें करने वाली थी जो मैं करना चाहती थी. आई लव टू रीड, काफी बुक्स मेरी पेंडिंग थी, वो मुझे मौका मिल गया. फैमिली के साथ टाइम गुजारने का मौका मिल गया, थोड़ा सा अपने ऊपर रिफ्लेक्ट करने का भी मौका मिल गया, क्योंकि आई टुक दैट एज एन अपॉर्चुनिटी कि अल्लाह ताला ने एक थोड़ा ब्रेक दिया है, कि थोड़ा दुनिया की स्पीड और रेस से ब्रेक लगा के थोड़ा सा जो है अपने आप को नॉर्मल लाओ. तो आई थिंक इट्स बिन गुड. थोड़ा मुश्किल है, ऑब्वियसली आसान नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पॉजिटिव रखा हुआ खुद को और उम्मीद करते हैं. बहुत अच्छी बात है कि एंगेज रखने के लिए कुछ ना कुछ एक्टिविटीज हो रही हैं, और आपको बिजी रूटीन में से थोड़ा अपने लिए भी टाइम मिल गया. अच्छा, एक इंटरव्यू में आप कह रही थी कि जी आपको आपका भाई जो है वो फील्डिंग प्रैक्टिस करवाता था, तो बाद में वो अब क्या सोचता होगा, ये तो इंटरनेशनल प्लेयर बन गई और मैं तो टीम में नहीं हूँ, या कुछ कुछ आपको तंग वगैरह करते हैं? छोटे होते यही था कि वो खुद जाके कजन वगैरह के साथ बाहर खेलता था, तो मैं उसके पीछे पीछे जाके, मैंने उसको एक दिन कहा कि मुझे भी खेलना है, तो उसने मुझे देख के कहा कि ये लड़कों की गेम है. तो उस टाइम तो मैंने कुछ नहीं कहा, बस वो खड़ा कर देता था कि जाओ फील्डिंग पे खड़े हो जाओ, ना बैटिंग मिलती थी ना बॉलिंग. अब भी खेलता है मेरे साथ, लेकिन अब थोड़ा वो एक तरह से प्राइड के साथ कि हाँ मेरी बहन है, बाकियों को भी बताता है इंटरनेशनल क्रिकेटर है, वो खेलती है. तो अम्मी अब्बू के रिएक्शंस नहीं बताए, अब जब आप इतना कुछ अचीव कर लिया, दे मस्ट बी रियली प्राउड ऑफ यू, राइट?
बिल्कुल, आई थिंक आई हैव बीन एक्सट्रीमली लकी कि मेरे पेरेंट्स ने मुझे जो है हमेशा सपोर्ट किया है. काफ़ी चीज़ें मेरे फादर से मैंने सीखी, स्पेशली डिसिप्लिन वाइज, क्योंकि मैंने छोटे होते उन्हें देखा था कि वो इवन दो कि यूनिट क्या चैम्पियनशिप होती थी उसके लिए वो चाहे बारिश हो, गर्मी हो, बर्फ़ पड़ी, क्योंकि हम लोग कोयटा में भी रहे हैं, वो अपनी प्रैक्टिस अपनी ट्रेनिंग नहीं छोड़ते थे. और उनसे मैंने ये चीज़ सीखी कि मेहनत और डेडिकेशन के बगैर आपको कभी भी कामयाबी नहीं मिलती. तो स्टार्टिंग में वो मेरे साथ काफी मतलब फिजिकल ट्रेनिंग मेरे साथ करते थे, हम लोग जॉगिंग पे इकट्ठे जाते थे, तो उनका काफी हाथ है. और जो वैल्यूज उन्होंने मुझे दी वो मैं आज तक मेरे साथ है, और मेरी काफी कामयाबी में उसका भी हाथ है. सबसे मेन चीज उन्होंने मुझे कहा था कि कभी भी अपनी जो वैल्यूज और ट्रेडिशन है उन पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, अपनी रिस्पेक्ट पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, कामयाबी मिल जाती है. तो आई थिंक काफी ऐसी चीजें जो मैंने उनसे सीखी, स्पेशली गिव अप ना करना. तो दे आर ऑलवेज प्राउड. अम्मी जो है वो, अम्मी की एक शर्त ये थी कि पढ़ाई पे असर नहीं होना चाहिए, और वो मैंने उनकी जो है वो शर्त मानी और उस पर कायम रखा, क्योंकि एजुकेशन उतनी ही जरूरी है जितना अगर आप इसको प्रोफेशन भी लेना चाहते हैं, लेकिन एजुकेशन भी आपके साथ जो है वो उतनी इम्पोर्टेंट है. तो मैंने अपनी एजुकेशन भी अच्छे मार्क्स के साथ मैं उसको परस्यू करती रही, और साथ अपना पैशन भी. बिल्कुल, ये तो बहुत बहुत ही ज्यादा इंस्पिरेशनल बात है। अच्छा, ये मेल क्रिकेटर्स की अभियत लोग जाते हैं ना तो कहते हैं वसीम भाई एक सेल्फी, वसीम भाई एक सेल्फी, तो आपको क्या कहते हैं, मरीना बाजी सेल्फी या मरीना सेल्फी, या किस तरह रिक्वेस्ट करते हैं आपसे? ऐसे ही कहते हैं मरीना बाजी या मरीना बहन, सिस्टर, सेल्फी, एक सेल्फी दे. इसी तरह क्या होता है. ठीक, तो आप जाहिर है पब्लिक सेलिब्रिटीज पब्लिक प्लेसेस में तो प्रॉब्लम हो जाती होगी काफी, नहीं? मेरा थोड़ा सा आई बिलीव के अगर लोगों की सपोर्ट ना हो और इस तरह प्यार ना मिले, तो मेरा ख्याल है कि एक सेलिब्रिटी का मकसद जो है वो नहीं रहता. लेकिन हाँ, टू सम एक्सटेंड अगर बहुत ज्यादा ओवरवेलमिंग हो जाए तो वो थोड़ा सा आपको रिस्ट्रिक्ट करना पड़ता है. अदरवाइज मुझे इंटरेक्ट करने में कोई इशू नहीं होता. मतलब मेरी कोशिश होती है कि मैं जितना मोटिवेट कर सकूं, स्पेशली पेरेंट्स के साथ मैं काफ़ी इंटरेक्ट करती हूँ ताकि लड़कियों को जो है वो इजाज़त मिले ज़्यादा खेलने की. तो मेरे इंटरेक्शन पे कोई इशू नहीं है. बहुत ज़्यादा अगर कुछ थोड़ा हो जाए तो वो तब ऑब्वियसली रोकना पड़ता है. अच्छा, मुझे ये बताइए कि जिस तरह मेन क्रिकेट में तो इंडियन पाकिस्तान क्रिकेट टीम बराबर बराबर नेक टू नेक चार होती है, लेकिन विमेन क्रिकेट में हमारा थोड़ा कल्चरल एक भी शायद कुछ रीजन है, तो इंडियन क्रिकेट ने काफी ज्यादा प्रोग्रेस किया, उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? पहली तो ये चीज कि इंडिया को हमने 2 दफा वर्ल्ड कप में हराया हुआ है. तो ये चीज है कि अब हमारी टीम भी माशाल्लाह इस लेवल पे आ गई है. लेकिन बेसिकली जो थोड़ा डिफरेंस आता है वो ये कि इंडियन क्रिकेट एक तो हमसे बहुत पहले डेवलप हो गई हुई थी, दूसरा उनका जो डोमेस्टिक स्ट्रक्चर है वो बहुत सॉलिड है. बाय द टाइम उनके यंग प्लेयर्स नेशनल टीम में डेब्यू करते हैं, उन्होंने इतनी कंपेटिटिव क्रिकेट खेली होती है कि इंटरनेशनल लेवल की क्रिकेट उनको बहुत ज्यादा अफेक्ट नहीं करती. हमारे क्योंकि डोमेस्टिक स्ट्रक्चर थोड़ा सा आप कह लें कि मेन साइड पे भी अभी स्ट्रगलिंग है. हमारा जो इशू आता है वो ये आता है कि जब लड़की मैक्सिमम रीजन खेलती है, वहाँ पे अच्छा परफॉर्म करती है, तो हमें सीधा इंटरनेशनल टीम में उसको ले आते हैं, और इंटरनेशनल एक्सपोजर, इंटरनेशनल लेवल की जो क्रिकेट है वो उसको एब्जॉर्ब करने में बहुत टाइम लगता है. हम लोगों ने जब क्रिकेट स्टार्ट की, हमारे लिए डिफिकल्टी ये थी कि हमें इंटरनेशनल क्रिकेट वहां पे डिलीवर भी करना था, वहां से सीखना भी था, और वहां पे परफॉर्म भी करना था, तो वो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है. तो अब जाके कुछ अरसे से अगर आप प्रोग्रेस देख रहे हैं पाकिस्तान वुमेन क्रिकेट में, तो उसकी वजह ये है कि डोमेस्टिक स्ट्रक्चर ग्रास रूट पे काफी काम हो रहा है. अंडर 18, अंडर 19, अंडर 23, इमर्जिंग और पाकिस्तान टीम, ये एक पाथवे बन रहा है. और अब इंशाल्लाह ताला आप आगे भी देखेंगे कि एक प्रॉपर एक स्ट्रक्चर बन गया है. तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है स्ट्रीमलाइन करने के लिए, लेकिन क्योंकि इंडिया, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, इवन न्यूजीलैंड, ये लोगों का स्ट्रक्चर पहले से हमसे बहुत पहले का डेवलप है, तो इस वजह से उनके रिजल्ट्स अब नजर आ रहे हैं. लेकिन अब देखेंगे, अभी रिसेंटली T20 में हमने वेस्ट इंडीज, जो T20 चैंपियंस रह चुके, उनको हराया. तो प्रोग्रेस है, बस थोड़ी कंसिस्टेंसी नहीं आ पा रही क्योंकि अभी यानी स्ट्रक्चर थोड़ा सा हमारा डेवलपिंग स्टेज में. स्ट्रक्चर में तो खैर आपकी बात ठीक है कि मेंस में भी अभी स्ट्रगलिंग है, लेकिन जब आप आई थी क्रिकेट में तब से लेकर अब तक स्ट्रक्चर में कुछ इंप्रूवमेंट हुई है वुमेन क्रिकेट में? बहुत ज्यादा इम्प्रूवमेंट हुई है. मैं आपको बताऊं, मैंने लाहौरीजन खेला, उसके बाद मेरी सिलेक्शन पाकिस्तान कैंप में हुई, जो कि 25 या 30 प्रोबेबल्स का कैंप होता है. उसके बीच में का जो गैप है वहां पे मुझे बहुत ज्यादा क्रिकेट खेलने को नहीं मिली, क्योंकि वहां पे जाते ही वही बात है कि आप सीधा, हम लोग के मैचेस इंटरनेशनल होते थे, और इंटरनेशनल टीम्स की क्रिकेट में और हमारी जो डोमेस्टिक क्रिकेट है उसमें बहुत डिफरेंस था तब.
तो हमें एब्जॉर्ब करने में ही टाइम लग जाता था. फिर हम वापस आके इंडिविजुअली अपने ऊपर काम करते थे क्योंकि अकेडमीज नहीं थी, कोचेज इंडिविजुअली आप पे काम नहीं कर सकते थे, कम्पिटिटिव क्रिकेट उस तरह नहीं थी. तो हम लोगों से खुद जो सीख के हम आते थे या दूसरे इंटरनेशनल प्लेयर्स के साथ डिस्कशन करके सीखते थे, वो हम खुद इम्प्लाई करते थे. अब जाके अगर आप देखें हमारे डोमेस्टिक टूर्नामेंट्स 3 हो गए हैं, उसके बाद बायलैटरल सीरीज होती हैं, उसके बाद आईसीसी की चैंपियनशिप हो रही है. तो इतनी ज्यादा कम्पिटिटिव क्रिकेट मिलने की वजह से अब काफी क्रिकेटर्स डेवलप हो रहे हैं. अब इंटरनेशनल बिग बैश लीग में भी पाकिस्तान ने सफा निजा डार ने रिप्रेजेंट किया. मेरा ख्याल है कि उस टाइम पे वही बात है कि एक गैप बहुत बड़ा बीच में था. लाहौर रीजन का प्लेयर जाके सीधा पाकिस्तान में रिप्रेजेंट करे तो आप उससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो उस लेवल की क्रिकेट डिलीवर करेगा. इंटरनेशनल प्लेयर इतने ज्यादा टूर्स, तो खाने पीने की रूटीन पे तो फर्क पड़ता होगा. घर पे खाना वगैरह आप पकाती तो नहीं होंगी, या कभी कभी शौक में वंस इन अ व्हाइल, और जब बाहर जाएंगे बाहर बिरयानी वगैरह नहीं मिलती होंगी इंटरनेशनल टूर्स में, तो किस तरह लाहौर के लोग तो फिर खाने पीने के भी शौकीन होते हैं. देखिए जब आपका एक पैशन होता है, एक गोल होता है ना, तो फिर बिरयानियाँ और ये सारी चीज़ें आपको सेक्रीफाइस करनी पड़ती हैं. आसान नहीं था, और फिर वही बात है कि लाहौरी और पंजाबी होके, लेकिन वही बात है कि जब आपके गोल्स बड़े हों तो फिर ये छोटी छोटी चीज़ें जो है वो आपको सेक्रीफाइस करनी पड़ती हैं. तो घर में ऑब्वियसली कंट्रोल करना पड़ता था जब मैं क्रिकेट खेलती थी, अब भी करना पड़ता है क्योंकि वो एक हैबिट बन गई हुई है. लेकिन ये कि एक आधा चीट मील चल जाता था क्योंकि वो एक अंदर वाला लाहौरी इंसान जाग जाता है, उन खानों के बगैर मजा नहीं आता. लेकिन ओवरऑल जब हम लोगों के प्रैक्टिसेस कैंप्स वगैरह होते थे, इंटरनेशनल क्रिकेट मैंने जितनी खेली है, हम लोगों की एक डाइट फॉलो करते थे, न्यूट्रिशन लेवल हमें दिया जाता था. और उसके बाद वही बात है कि प्रैक्टिस और इंटरनेशनल क्रिकेट के हिसाब से न्यूट्रिशन अपनी रखना सही जो है वो बहुत ज़रूरी है. क्योंकि अगेन मैं ये कहूँगी कि जितने लोग भी सुन रहे हैं, ऑन फील्ड क्रिकेट जो है वो आपकी 60% है, प्रॉब्ली 50% हेल्थ से. ऑफ फील्ड जो चीज़ें आप करते हो जिसमें आपका डिसिप्लिन है, आपकी हैबिट्स हैं, आपकी नींद पूरी है, उसके बाद आप कितने पंक्चुअल हैं, ये सारी चीज़ें 50% अलग हैं जो आपकी ऑन फील्ड परफॉर्मेंस को अफेक्ट करती हैं. हम लोग बहुत आसान समझते हैं कि जाके खेल लिया कर लिया वापस आके बहुत लीनियंस लिया खाने पीने को अपनी रूटीन को, ये चीज़ें आपकी परफॉर्मेंस पर अफेक्ट करती ही हैं. जितना डिसिप्लिन आप ऑफ फील्ड हो गए उतनी अच्छी परफॉर्मेंस आपकी ऑन फील्ड नजर आएगी, और इसकी एग्जांपल्स हमारे पास बहुत हैं. बिल्कुल. अच्छा मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम है, मेन टीम, खासतौर पे जब हम देखते हैं, हम पाकिस्तानी एक फैन की हैसियत से वो एक इतनी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस कर देते हैं कि हम लोग ना फैन हो जाते हैं, फिर इनकंसिस्टेंसी और लगातार हार, कई दफा मायूसी, और फिर एकदम आउट ऑफ द ब्लू एक ऐसी जबरदस्त परफॉर्मेंस कर देते हैं कि फिर बंदा फैन बन जाता है क्रिकेट का. तो वुमेन टीम भी थोड़ी सी उसी साइड पे जाती है, कभी बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, कभी नहीं. तो ये इनकंसिस्टेंसी की वजह क्या है आपके ख्याल? देखिए इनकंसिस्टेंसी की वजह यही है कि हम लोगों का अगेन जो डोमेस्टिक स्ट्रक्चर है कम्पेटिटिव नहीं है. अगर एक प्लेयर जिसने क्रिकेट स्टार्ट की है उसको डे वन से कम्पेटिटिव क्रिकेट मिल रही है, उसको वो सिनेरियोज मिल रहे हैं जो इंटरनेशनल क्रिकेट में मिलते हैं, अगर वो उस चीज़ के लिए ऑलरेडी ट्रेंड है और उसको पता है कि वो अपनी परफॉर्मेंस के लिए अकाउंटेबल है, अगर वो नहीं परफॉर्म करेगा तो वो अगले मैच में बाहर बैठेगा, तो उसको अपनी गेम अप करनी पड़ेगी, उसको अपना माइंडसेट अप करना पड़ेगा, उसको मेंटली स्ट्रांग होना पड़ेगा. जब वो प्लेयर डोमेस्टिकली इतना तैयार हो जाता है तो इंटरनेशनल लेवल पर जाके बहुत आसान हो जाता है क्योंकि वही सिनेरियोज आपके सामने आ रहे होते हैं. हम लोगों का हाँ जी थोड़ा सा मैं इस चीज़ में ये भी ऐड करूंगी कि बाहर की टीम्स में अगर हम देखें तो अब फॉर्मेट बाय फॉर्मेट प्लेयर्स डेवलप हो रहे हैं. ये थोड़ा सा अभी भी पाकिस्तान में हम चीज़ लैक करते हैं कि हम एक प्लेयर को तीनों फॉर्मेट्स में डालते हैं. एक तो क्रिकेट बहुत ज़्यादा हो जाती है, दूसरा इतना आसान नहीं होता कि अगर टेस्ट प्लेयर है उसको T20 में एडजस्ट करना, इट्स नॉट लाइक कि आपने स्विच ऑफ किया ऑन किया और आप एडजस्ट हो गए, बहुत डिफरेंट होता है. तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा इस चीज़ पर भी काम होना चाहिए कि जिस प्लेयर में जिस तरह का पोटेंशियल है, अगर वो टेस्ट क्रिकेटर अच्छी फोर्डे या टेस्ट क्रिकेट खेल सकता है उसको उसी चीज में डेवलप किया जाए. अगर वो T20 की शॉट्स है, माइंडसेट है, एग्रेसिव है, तो उसको उस चीज पे डेवलप किया जाए. इससे ये होता है कि मैनेजमेंट प्लस प्लेयर को जो है वो रोल्स की क्लैरिटी बहुत ज्यादा रहती है, उसे पता है कि मैंने इस चीज में ये करना है. मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा इंटरनेशनल लेवल पे अब इस चीज में काफी एम्फसाइज किया जा रहा है, लेकिन अभी भी हम थोड़ा लैक करते हैं.
आई थिंक ये बहुत ही अच्छा पॉइंट आपने रेज किया कि फॉर्मेट बाय फॉर्मेट डेवलपमेंट. पहले ये था कि एक टीम थी वो ही टेस्ट भी खेलती है, T20 भी, वनडे भी, लेकिन हर किसी का एक अपना पोटेंशियल होता है और डिफरेंट फॉर्मेट्स में डिफरेंट हो सकता है. अच्छा, जर्मनी में, जो जर्मनी में ज्यादातर लड़के ही, मतलब पाकिस्तानी इंडियन इमिग्रेंट ज्यादा खेलते हैं क्रिकेट, पाकिस्तानी जो है वो अंपायरिंग भी कर रहे हैं, कैप्टेंसी भी कर रहे हैं, बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तानी लड़कियां बिल्कुल नहीं खेलती या बहुत कम होती. इसकी कोई, आप खैर यहाँ पे है नहीं, लेकिन आप कोई मैसेज देना चाहेंगी जो पाकिस्तानी यहाँ पे हैं लड़कियां जो शायद खेल सके? देखिए, ये सिर्फ वहां पे नहीं, मेरे ख्याल यहाँ पे भी इश्यूज हमें फेस करना पड़ता है. एक कल्चरल रिस्ट्रिक्शन भी है, थोड़ा सा स्पोर्ट्स को हम एज अ प्रोफेशन अभी भी इतना एक्सेप्ट नहीं करते. मतलब अभी भी मैंने एज अ प्रोफेशन क्रिकेट खेली है और कमेंट्री भी एज अ प्रोफेशन कर रही हूँ, लेकिन अभी भी काफी लोग सवाल करते हैं कि आप क्या करती हैं. तो मैं कहती हूँ मैं क्रिकेटर हूँ. तो नहीं, वो तो खेल है ना, वैसे क्या करती हैं. तो उस चीज को एक्सेप्ट करना भी थोड़ा सा अभी भी कल्चरल वो लिमिटेशन आ जाती है. लेकिन मेरा ख्याल है कि अगेन मैं यही कहूंगी कि अगर आपका बेटा है या बेटी है, उसमें पोटेंशियल है, अगेन द थिंग इज कि मेरे अंदर पैशन था, मैंने उस चीज को जस्टिफाई किया. मुझे पता था, मेरे पेरेंट्स ने सपोर्ट किया, मुझे पता है कि मेरे पास सपोर्ट है, तो मैंने इस अपने टैलेंट को जस्टिफाई करना है, मैंने इसमें जाके मेहनत करनी है. तो आई थिंक पेरेंट की सपोर्ट बहुत जरूरी है. अगर उस बच्चे में पोटेंशियल है, इवन स्पेशली लड़कियों की मैं बात करूँ, मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि स्किल, अचीवमेंट, टैलेंट, इसका जेंडर से कोई ताल्लुक नहीं है. आप लड़का हो या लड़की हो, आप में अगर टैलेंट है तो यू कैन अचीव सिमिलर थिंग्स नो मैटर व्हाट जेंडर यू आर. बिल्कुल, और आप एक रोल मॉडल हैं सब फीमेल्स के लिए कि 4 वर्ल्ड कप्स आपने खेले और अब आप कमेंट्री कर रही हैं. अच्छा, मुझे ये बताइए कि आपने 4 वर्ल्ड कप्स खेले और आप अभी भी बल्कि फिट और यंग हैं, तो आपने रिटायरमेंट का डिसीजन किस तरह लिया? और आप मतलब मिसबाह उल हक तो जो है वो 40 तक खेलते रहे. नहीं, ये सवाल ऐसे मुझसे अक्सर होता है, बट पर्सनली आई बिलीव के मैंने हमेशा दो चीज़ें मानी है कि जब आपको कुछ करना है तो आप सही तरीके से करो. दैट गोज फॉर द कमेंट्री, कि मैंने कमेंट्री फील्ड ली, उसमें मैंने कोर्स किया, उसको एज अ प्रोफेशन लिया. क्रिकेट में आई थिंक इंसान को पता होता है कि वो कितना फिट है, कितना कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता है. और यहाँ पर बात होती है पाकिस्तान की, यहाँ पे इंडिविजुअल नहीं होता. जब आप पाकिस्तान के लिए अगर 100% आपको फील हो रहा है कि आप नहीं डिलीवर कर पा रहे, कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहे, तो आपको बैक ऑफ कर जाना चाहिए. अभी भी अगर खेलने को, मैं 5 साल और भी आराम से खेल सकती थी, आई नो, लेकिन वो इंसाफ ना होता पाकिस्तान के लिए. क्योंकि पाकिस्तान की जब आप शर्ट पहनते तो आपके लिए वो खेल नहीं रहता, बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है, पूरे मुल्क को, पूरे लोगों की एक्सपेक्टेशन होती है. तो आई फेल्ट के थोड़ा सा मैं अभी उस तरह नहीं कॉन्ट्रीब्यूट कर पा रही, तो आई टुक अ ब्रेक. उसके बाद मैंने रियलाइज किया कि मेरे लिए ऑब्वियसली कमेंट्री की अपॉर्चुनिटी भी उस टाइम पे आ रही थी. तो अल्लाह ताला ने, वो कहते हैं ना कि वो खुद ही रास्ते बना देता है, तो उस टाइम पे बस एक चीज आ गई मेरे सामने. पीसीबी को भी पता था कि आई वाज इंटरेस्टेड इन कमेंट्री, तो बस उस वक्त बेहतर ये लगा कि अगर मैं नहीं पाकिस्तान के लिए 100% दे पा रही, तो सेल्फिश ना हो के ये डिसीजन ज्यादा बेहतर. नहीं, बहुत बहुत ही अच्छी बात है कि, और फिर कमेंट्री में आप आ गई. थोड़ा सा हम शो के एंड में कमेंट्री के हवाले से बात करेंगे. आप पाकिस्तान की वन ऑफ द फर्स्ट या तालिबान फर्स्ट फीमेल कमेंटेटर हैं जो इंटरनेशनल लेवल पे गई, तो शुरू में एक्सपीरियंस कैसा रहा, और आपको देखकर और लड़कियों ने भी क्या हिम्मत पकड़ी कमेंट्री में आई, या आप अभी तक अकेली हैं, और कितने टूर्स आपके हो चुके हैं अभी तक पाकिस्तान टीम के साथ या इन जनरल? इंटरनेशनल तो मैंने 3 किए हैं, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान वेस्ट इंडीज़ की सीरीज़ कवर की थी. डोमेस्टिक में मैंने लड़कों की काफ़ी सीरीज़ कवर की हैं. MCC का टूर जो अभी रिसेंटली हुआ था पाकिस्तान का, वो कवर किया है. स्टार्टिंग में ऑब्वियसली वही क्रिकेट वाली चीज़ थी कि लड़कों की फील्ड में आप जाओ तो वो देखते ही हैं कि भाई ये क्या करेगी, कैसे करेगी. लेकिन क्योंकि वो प्रैक्टिस थी और मेंटली टफ भी थी, तो वो चीज़ जब स्किल पे बात आई तो ऑब्वियसली अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छा फीडबैक मिला. और अगेन मैंने पहली जब सीरीज की, उसके बाद मैंने कमेंट्री कोर्स किया इंग्लैंड जाके, क्योंकि जब इंसान ने कुछ करना है तो वो सही तरीके से करे. तो वो मैंने, मुझे काफ़ी उसमें हेल्प हुई, काफ़ी कुछ सीखने को मिला. उसके बाद से ऑब्वियसली एज अ प्रोफेशन मैं उसको अभी तक कर रही हूँ. और हाँ, मैंने ही स्टार्ट किया था, अब तो खैर काफ़ी लड़कियाँ इस साइड पर आना शुरू हो गई हैं. अभी आपने देखा भी होगा, रूज मुमताज हैं, सन अमीर भी इंशाल्लाह आपको आगे नजर आएंगी. तो एक तरह से ये पाथवे खोल दिया मैंने. और मेरा ख्याल है कि जो लोग अगर इंटरनेशनल लेवल पे क्रिकेट पे नहीं पहुंच सके और उनका पैशन इस गेम से है, तो इस तरह की फील्ड्स भी आपके पास हैं, स्पेशली लड़कियों के लिए मैं कहूंगी,
जो इसको अवेल कर सकती हैं. कोचिंग होगी, ट्रेनिंग होगी, कमेंट्री होगी, मीडिया हो गया, ये फील्ड्स हैं जो आप बीइंग अगर पैशनेट है क्रिकेट के लिए तो आप इसको जो है इसमें जरूर ज्वाइन कर सकते हैं और करना भी चाहिए. जी बिल्कुल, ये बहुत ही अच्छी आपने बात बताई. बल्कि एक हमारे साथ पिछले भी एक शो फिजा आबिद जो है, वो पता नहीं वो भी आप जानती होंगी उन्हें डेफिनेटली. हाँ जी, हाँ जी, मैं जानती हूँ. काफी उनसे भी बात करके अच्छा लगा था, काफी कॉन्फिडेंट थी और उनकी इंजरी हो गई थी, ओपनिंग के लिए खेलती थी और वो कह रही थी मैनेजमेंट साइड पे वो चली गई. लेकिन आपने आज हमें बहुत सारे मैसेजेस दिए और मेरे ख्याल में इसमें एक बहुत बड़ा क्रेडिट आपकी सक्सेस में आपके पेरेंट्स को भी जाता है, क्योंकि जैसा आपने कहा और हम भी पाकिस्तान से ही हैं, हमें पता है कि इसमें थोड़ा सा टफ होता है, लेकिन अगर पेरेंट्स आपके साथ हों, खासतौर पर आपसे जो है स्पोर्ट्स वो काफी प्रमोट करते हैं. लेकिन मेरे ख्याल में आज के शो से बहुत सारे लोग बहुत पॉजिटिव मैसेज लेकर जाएंगे और आप कोई एंड में पाकिस्तानी खवातीन इन जनरल कोई मैसेज देना चाहें वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से, स्पोर्ट्स के हवाले से, तो जरूर इस प्लेटफॉर्म दे सकती हैं उर्दू रेडियो डॉट कॉम. थोड़ा सा यूथ को, जो भी यंग लोग सुन रहे हैं, उनको मैं यही कहूंगी कि ये बात सुनी बहुत है कि सक्सेस पे शॉर्टकट नहीं है, और ये बात बिल्कुल सही है. जो आपको शॉर्टकट से सक्सेस मिलती है उसका टाइम स्पेन बहुत थोड़ा होता है. तो अगर आप में पैशन है, बी ऑनेस्ट विद योरसेल्फ और वर्क हार्ड. और मैं हमेशा ये चीज़ कहती हूँ कि अगर आपको किसी चीज़ का ड्रीम है तो ड्रीम इज लाइक अ ट्रेजर. It will give you fortune, but first you have to be worthy for it. आपको उस चीज़ के लिए मेहनत करनी पड़ेगी. और हम जब चीज़ें मुश्किल होने लगती हैं तब छोड़ने पे आ जाते हैं. वही टाइम होता है जब आपको जस्टिफाई करना होता है कि आपके पास दूसरे लोग से ज़्यादा पैशन है या नहीं. जिसके पास होगा वो उस हर्डल को गुजर जाएगा. तो मेरा ख्याल है कि, और एक और चीज़ जो मैं यूथ को कहना चाहूँगी कि पेरेंट्स के बगैर, उनके सपोर्ट के बगैर, उन के अगेंस्ट जाके कभी भी कुछ नहीं मिलता. आपको कुछ अचीव करना है, आप जरूर डिस्कशन करें. एंड ऑल्सो गोज फॉर पेरेंट्स के आप अपने बच्चों को सपोर्ट करें, उनसे डिस्कशन करें, हेल्दी डिस्कशन करें, एंड लेट देम डू व्हाट दे वांट. वो आपको उस चीज में जरूर एक दिन आपका फखर बनेंगे, चाहे वो लड़कियां हैं चाहे वो लड़के हैं. लेकिन अगेन एक और चीज़ की एजुकेशन भी इंपॉर्टेंट है इन सब चीज़ों के साथ साथ. मेरा ख्याल है कि ये चीजें हैं जो लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है. बिल्कुल, बहुत अच्छे मैसेज आपने दिए कि पेरेंट्स के लिए भी मैसेज दिए कि बच्चों को सपोर्ट करो, बच्चों को भी कि पेरेंट्स के साथ चलें और शॉर्टकट जो है वो किसी भी चीज़ में नहीं है और अपने पैशन को फॉलो करें. बहुत ही अच्छे मैसेजेस दिए आपने, बहुत शुक्रिया. आप हमारे साथ शामिल हुई शो में, हमारे साथ आज अनुराधा भी शामिल थी जो जर्मन क्रिकेट टीम की कैप्टन है. इसके अलावा अख्तर खान ने ज्वाइन किया था जो बायर्न क्रिकेट बोर्ड की फाइनेंस सेक्रेटरी हैं और म्यूनिख लायंस क्रिकेट क्लब की मैनेजर हैं. हमने बहुत कुछ सीखा और उम्मीद है कि मरीना इकबाल के साथ हम आइंदा भी कुछ प्रोजेक्ट साथ करेंगे. आपका उर्दू रेडियो डॉटलैंड की पूरी टीम से की तरफ से बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच जी. आप सारे माशाल्लाह, कहना चाहिए कि आप लोग भी हीरोज हैं हमारे लिए. अपने मुल्क से, अपने घरों से दूर, वहाँ पे कुछ स्टडीज के लिए, कुछ जॉब्स के लिए, तो मेरी हमेशा, मैं हाजिर हूँ जब भी किसी चीज की जरूरत हो या किसी भी सेशन की. बहुत शुक्रिया काइंड वर्ड्स के लिए. और तमाम व्यूअर्स से भी हम कहेंगे कि आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए उर्दू रेडियो डॉटलैंड के साथ और हमारे सफर में, जो रजाकारों का एक सफर है उर्दू जुबान के लिए और एक दूसरे को जोड़ने के लिए और मालूमात लाने के लिए और मरीना जैसे सितारों से आपकी मुलाकात करवाने के लिए, इसमें हमारे साथ रहिए. इसके साथ ही हम लेंगे इजाजत अगले प्रोग्राम तक के लिए. और कल एक बहुत ही जबरदस्त प्रोग्राम ड्राइंग रूम टॉक विद फहद हमारे साथ होगा जर्मन वक्त में 2 बजे. तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़.